होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। आज की वीडियो मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत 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 रिक्वेस्ट किया मेरे को हिकअप चैलेंज, यानी कि जैसे कि आप देख सकते हैं टाइटल को, हिकअप यानी कि हिचकी चैलेंज मैं करने वाली हूँ। और हिचकी तो ऐसे नॉर्मल नहीं आएगी, सो मैंने सोचा कि मुझे कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स करने चाहिए। सो ये मोस्ट स्पाइसीएस्ट चैलेंज आई एम डूइंग एंड आई एम सुपर एक्साइटेड। और जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा दूं कि मैंने इस मैगी में क्या क्या किया, लाइक क्या क्या इंग्रेडिएंट डाले। मैंने स्पेशली ये मैं जो चैलेंज ले रही हूँ इसमें मैं टोटल 10 चिलीज को खाऊंगी और जो हिकअप आएंगे, जो हिचकी आएगी, और उसके बाद जो लाइक अगर मैं उसके बाद ही जो भी चीज़ें पीऊंगी, मैंने पानी रख लिया है और उसके लिए एक स्प्राइट, ये देखिए मैंने इसके लिए ये रख लिया है। और अगर मुझे हिचकी आएगी तो ठीक है, हिचकी सो बहुत ही रिक्वेस्ट थी और आई होप आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे। और अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताइएगा। देखिए मैंने आप लोग को चैलेंज पूरा कर दिया और साथ ही साथ आप लोग से ये भी रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि नेक्स्ट चैलेंज में मुझे दीजिए कि मुझे किस चीज पे नेक्स्ट चैलेंज करना चाहिए। सो चलिए चलते हैं। और मैंने मैगी जैसे बना दी है, मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। सो ये देखिए 5 मिर्चियाँ और 5 मैगी में मैंने डाल दी थी। सो पहले मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। 1 2 3 4 एंड 5 टोटल 10 चिलीज का मैं चैलेंज ले रही हूँ। और सो ये देखिए ये मैगी कुछ इस तरह से है और थोड़ा सा गार्निशिंग भी कर लिया जाए। ये तो ये देखिए गार्निशिंग भी कर दिया है मैंने। गरम गरम है, थोड़ी ठंडी हो जाती है तब मैं। मुझे अभी तक के मैंने इतनी सारी वीडियोस देखी हिकअप की, तो मुझे इतना समझ में नहीं आ रहा था कि ये कब पीना है। आई थिंक जब हिचकी आएगी तब पानी को पीना है या कोल्ड ड्रिंक पीनी है, जो भी है। सो मैं जब हिचकी आएगी मुझे तो ही मैं इसको पीऊंगी। सो ये देखिए मिर्ची हालांकि मैंने मैगी बहुत टेस्टी बनाई है। पांच मिर्ची मैंने ऑलरेडी डाल रखी थी, जैसे मैं आपको बताया ही है। थर्ड गर्मी लगने लगी है, मैंने फैन ऑफ कर दिया है ताकि आवाज ना जाए, मतलब बाहर वैसी नॉइस ना हो, पसीने आने लगे। क्या क्या चैलेंज करवाते हैं आप लोग। ठीक है, और साथ ही साथ ये भी फिर से बोलूंगी कि नेक्स्ट चैलेंज भी मुझे बताइएगा कि कौन सा चैलेंज करना है। अब थोड़ा थोड़ा तीखा लगना शुरू हुआ है। ये लास्ट, अभी तक तो हिचकी नहीं आई है। अगर ये 5 मिर्ची खाने के बाद, मैगी खाने के बाद अगर हिचकी नहीं आई तो मैं 3 मिर्ची और खाऊंगी ताकि हिचकी आ जाए और ये चैलेंज कंप्लीट हो। होप करती हूँ कि अभी हिचकी आ जाए।
आती है कि नहीं। सो ये मैं अब 3 मिर्ची और खाऊंगी, यानी कि मैं टोटल 13 चिलीज खा रही हूँ। और इतनी मेहनत कर रही हूँ दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी फनी चैलेंज लेके आती रहूँगी। चलिए पहले ऐसी मिर्ची खा के देखती हूँ, क्योंकि मैंने मैगी की तो सारी मिर्ची खा ली है। उसमें मिर्ची मैगी मैं आप लोग को पहले दिखा दूँ ताकि आप लोग इस चीज़ को ट्रस्ट कर सको। ये देखिए, ये तो धनिया है, कोई भी मिर्ची नहीं है, एक भी मिर्ची नहीं है इसमें बची। मतलब मैंने पूरी मिर्ची इसकी खा ली है। तो 3 मिर्ची और। लेट्स ट्राई। मम्मी यार क्या चैलेंज है। अब लग रहा है इसकी आएगी भाई, बहुत तीखी मिर्चा है। सॉरी, डकार जरूर आ जाएगी, भले इसकी ना। चलिए ट्राई करते हैं। अरे यार अरे इसकी आ जाओ यार। लास्ट कान से धुआं निकल रहा है, ऐसा लग रहा है जुबान जल रही है एकदम। ओह माय गॉड। No. जहाँ तक मुझे लग रहा है इसकी नहीं आएगी, सो मैं ये कोल्ड ड्रिंक पीने जा रही हूँ। आई एम रियली सॉरी, इसकी नहीं आई मुझे। इसकी नहीं। ओह इसको पीने से तो और तीखा लग रहा है। यार ओह, हिचकी अभी तक नहीं आई है, मैं क्या करूं? 13 मिर्ची खा ली मैंने, नहीं आ रही, मेरी कोई गलती नहीं है। सॉरी, ये हिचकी चैलेंज नहीं, बर्थ चैलेंज हो गया। ओह, थोड़ी देर वेट करती हूँ, अगर हिचकी आई तो मैं रिकॉर्ड करूंगी इसको। सो दोस्तों, मैंने इतनी सारी कोल्ड ड्रिंक पी लिया, मैगी खा लिया, 13 मिर्चियाँ खा ली, लेकिन हिचकी नहीं आई। अब मैं क्या करूँ बताइए मुझे? हिचकी नहीं आई। सो दोस्तों, फाइनली मुझे हिचकी आ गई
और दोस्तों ये देखिए इतनी सारी कोल्ड ड्रिंक पिया मैंने, हिचकी नहीं आ रही थी मुझे, तो मैंने इतनी सारी कोल्ड ड्रिंक पिया तब जाके मुझे पटाखा और सॉरी बात और हिचकी दोनों आई। तो आप लोग को ये चैलेंज फनी भी लगा होगा।